हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पर फिर से। आज हम लोग ये पंखा का पेयरिंग अगर ख़राब हो जाता है तो कैसे इसको ठीक किया जाता है उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ, ये बेयरिंग पूरा जाम हो चुका है। तो पंखे में ज़्यादातर होता रहता है, रेगुलेटर दबा रहा हूँ, ये बेयरिंग जाम के लिए ये नहीं हो रहा है। देखिए अभी मैक्सिमम जब रेगुलेटर दबाता हूँ तब जाके ऑन होता है। तो सबसे पहले हम लोग इसको खोलेंगे, ठीक है। तो ये जो लोग देख रहे हैं आप, इसको हम लोग खोलेंगे और ये नट ऊपर का ये खोलेंगे, तो वो ऊपर वाला सेक्शन खोलेंगे और वायर खोल लेंगे तो हम लोग का पंखा खुल जाएगा। तो यही करना है आपको और ये लॉक आपको खोल देना है, ठीक। तो ये हम लोग नट खोल दिए हैं और ऐसे करके आप आराम से निकाल लीजिएगा। नट और वायर हम लोगों ने खोल लिया। अभी पंखे को नीचे उतार देता हूँ। तो ये वाला काला जो आप रबर देख रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये संभाल के रखिएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारा धूल लगा हुआ है, ठीक है, देख सकते हैं आप, बहुत गंदगी है। तो इसी के लिए आपका पंखा कभी कभी जाम हो जाता है या बेयरिंग का जो ग्रीस होता है वो सूख जाता है। तो सबसे पहले हम लोग ये पंखा खोल लेंगे पंखे का। तो आप आराम से खोल सकते हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो आप लोग पहले पंखा को खोल लीजिएगा ऐसे। तो पंखुड़ी हम लोग खोल रहे हैं, तो धूल देख सकते हैं आप। तो ऐसे करके तीनों हम लोग खोल लेंगे। तो घुमा रहा हूँ, ये दूसरा वाला भी खुल गया। अभी ये तीसरा वाला जो है, ये देखिए खुलने का कोशिश कर रहा हूँ मगर खुल नहीं रहा है, स्लिप मारता है। तो आप लोग ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा। तो मैं इसके लिए ये वाला जो स्प्रे देख रहे हैं ये मैं यूज़ करूँगा। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हैं, या आप केरोसिन यूज़ कर सकते हैं। याद रखिएगा केरोसिन से भी काम चल जाता है, मैं इससे यूज़ कर रहा हूँ, आप केरोसिन भी यूज़ कर सकते हैं। जब तक ये थोड़ा ढीला हो तब तक हम लोग ये लॉक खोल लेते हैं। तो ये लॉक खोलने के लिए आप लोग को स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप लोग इसको धकेल के खोल सकते हैं। ये लॉक अच्छा होता है रहना पंखे में, तो इसको खोल लेंगे। तो पूरा पंखा खोलना होता है, ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा क्या क्या कर रहा हूँ। तो उसी हिसाब से आपको वापस लगाना भी होगा अगर आप पहली बार पंखा खोल रहे हैं तो ये हम लोग स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको खोलेंगे। ये कवर होता है, डस्ट प्रिवेंट करता है अंदर की तरफ जाने से, ठीक है। इसको डस्ट कैप बोला जाता है। आप देख सकते हैं ये वाला का जो स्क्रू है वो गुम हो गया है, ये टूट के आ गया है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको निकालेंगे। तो ये मेन वायर का रेड वायर है और ये वाला ब्लैक वायर है, तो हम दोनों को निकाल लेंगे। आप लोग ध्यान से देखिएगा कहाँ कहाँ पे कौन सा वायर लगा हुआ है, तो अब वापस आपको उधर में ही लगाना होगा। तो मेरा ये वाला रेड वायर एक साथ था और ब्लैक वाला वायर मैं निकाल रहा हूँ जो नीचे की तरफ था। तो रेड वाला वायर ऊपर और ब्लैक वाला नीचे। तो हम लोग इसको निकाल लेंगे। ये तीनों वायर के साथ, तीन वायर है, दो वायर के साथ ये ब्लैक वाला वायर था, तो वैसी तरह से रख देंगे। अभी हम लोग इसको खोलेंगे। तो इसको ऐसे घुमा के खोल लीजिएगा तो लॉक खुल जाएगा। तो जो मेन लाइन का वायर है उसको खोल के आप इस हैंडल को निकाल सकते हैं। तो ये वाला मैं रेंच यूज़ कर रहा हूँ, ये मैंने ऑनलाइन ख़रीदा था, ये बहुत अच्छा है। मैं लिंक दे दूँगा, ये आप हो सके तो ख़रीद के रखना, बहुत अच्छा होता है ये सब काम के लिए। तो ये वाला जो फंस गया था, स्लिप हो जाता है नहीं तो, और ये वाले रेंच से बहुत अच्छी तरह से ये खुल जाता है। आप देख सकते हैं बहुत आसान तरीके से मैं खोल रहा हूँ, स्लिप नहीं करेगा और आपका जो स्क्रू है वो अच्छा ही रहेगा। तो आराम से खुल गया देखिए। तो वापस उसको भी खोल लेता हूँ, देख सकते हैं आप आराम से खुल गया, नहीं तो इसका थ्रेड चला जाता है। आप लोग ध्यान से खोलिएगा। तो हो सके तो ये ख़रीद के रखिएगा, बहुत फ़ायदेमंद है, मैं लिंक दे दूँगा। तो अभी जो जो स्क्रू और सब कुछ मैंने खोला है उन सबको मैं क्या करूँगा, मैं उस स्प्रे की मदद से मैं इसको
एक जगह में स्प्रे दे के रख दूंगा। आप हो सके तो केरोसिन यूज़ कर लीजिएगा, आपके पास अगर ये स्प्रे नहीं हो तो ख़रीदना नहीं चाहते, केरोसिन में डाल के रख दीजिएगा, और जब लगाएंगे तो केरोसिन को रब करके लगाइएगा, ठीक है। तो ये हम लोग का हो गया। तो अभी हम लोग फिर से ये लगा के मैं दिखा देता हूँ कैसा ये घूम रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ रहा हूँ, एक हाथ से पंखा, तो पैर की मदद से मैं घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। देखिए अब जाम हो रहा है, ये जा नहीं रहा है, जैसे फ्रीली जाना चाहिए ये जा नहीं रहा है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग खोल लेंगे। तो ये जो स्क्रू देख रहे हैं आप, इन सभी को हम लोग को खोलना है, इन तीनों को खोल लेंगे तो पंखा का इनर पार्ट खुल जाएगा। तो ये वाला सेक्शन आप देख सकते हैं, इसको खोलना है, ठीक है। कैपेसिटर आप लोग खोलेंगे, और ये देख सकते हैं कैपेसिटर का एक सेक्शन येलो कलर का वायर में था, और दूसरा वाला आप देख सकते हैं इधर में ब्लू वाले में है। तो आपको याद रखना है कौन सा वायर कहाँ पे है, अगर आप पहली बार खोल रहे हैं तो, और अगर प्रोफेशनल है तो आप लोग खोल सकते हैं। तो पहली बार है तो ऐसे देख लीजिएगा कौन सा वायर कहाँ पे है और कहाँ पे लगा हुआ है। तो मैं उसी हिसाब से मैं वापस वही लगाऊंगा। येलो में एक वायर कैपेसिटर का, और ब्लू में एक वायर कैपेसिटर का। तो ये है कैपेसिटर। आप लोग हो सके अगर आपका कैपेसिटर ख़राब हो तो आप लोग कैपेसिटर चेंज कर सकते हैं ऐसे ही। तो ये वाला लॉक हम लोग हटा देंगे, तो ये हटा के रख देता हूँ। तो आपको जो वायर बाकी है फैन के अंदर से आता है, ये इन सभी को आपको पाइप के ऊपर में ऐसे रखना है। उसके बाद में आपको ये स्क्रू खोलना है। तो तीनों स्क्रू मैं खोल लेता हूँ। ध्यान से आप लोग काम कीजिएगा, धीरे धीरे करिएगा, कोई हड़बड़ी नहीं है। और हो सके तो आप पंखे के नीचे कपड़ा दे के करिएगा, क्योंकि पेंट घिसने से पेंट चला जाता है पंखे के नीचे से। ये पुराना फ़ैन है, मैं फिर से कलर करूँगा, इसलिए मैं इसको ज़्यादा वो नहीं कर रहा हूँ। तो अभी ऐसे खींचेंगे तो हम लोग का ये पंखा का निकल जाएगा। तो ये देख सकते हैं अब इसके अंदर में बेयरिंग है। तो बेयरिंग का इशू मोस्ट ऑफ द पंखे में होता है अगर आपका पंखा पुराना हो गया तो। ये देख सकते हैं पूरा हिल नहीं रहा है, ये जाम हो चुका है बेयरिंग को। तो इसको ही हम लोग फ्री करेंगे। तो इसका दो बेयरिंग होता है पंखे में, एक होता है उसमें और एक होता है इसके नीचे में। मैं इसको ठोक के निकाल देता हूँ तो आपको बेयरिंग दिख जाएगा। इधर में देख सकते हैं ये बेयरिंग सेक्शन है। तो बेयरिंग इसके ऊपर में रह गया, कभी कभी इसके ऊपर आ जाता है, कभी कभी उधर में ही लगा हुआ रहेगा। तो हम लोग ये देख सकते हैं ये बेयरिंग थोड़ा, और धूल देख सकते हैं इसका अंदर में कचरा जमा हो गया है। तो हम लोग साफ़ कर लेंगे कपड़े की मदद से। तो पहले आप लोग कपड़े की मदद से आप लोग इसको साफ़ कर लीजिएगा। बेयरिंग को भी साफ़ कर लेता हूँ, कुछ डस्ट वस्ट हुआ तो ये ग्रीस है, आप लोग ग्रीस लेके रख दीजिएगा। तो ग्रीस के मदद से हम लोग बेयरिंग को फ्री करेंगे। तो ग्रीस को ऐसे डालना है आपको, दोनों बेयरिंग में ऐसे ही डालना है आपको। उसके बाद में आपको इसको रोटेट करना होगा, इसको फ्री करना होगा। तो ठीक से आप लोग इसके अंदर में ग्रीस डाल दीजिएगा। तो मैंने दोनों बेयरिंग में ग्रीस डाल दिया है। तो अभी इसको मैं ऐसे करके मूवमेंट करूँगा। तो मूवमेंट कर करके मैं इसको फ्री करूँगा। तो प्लस के मदद से मैं वो इसको ऐसे करके हिलाऊंगा। तो आप लोग भी ऐसे करके आप बेयरिंग को फ्री कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं बहुत देर से कर रहा था, वो मैंने रिकॉर्ड नहीं की, मगर आप लोग ऐसे बेयरिंग को हिला हिला के आप लोग बेयरिंग को फ्री करिए। तो अभी बेयरिंग फ्री हो चुका है, मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखिए, आप अगर घुमाऊंगा तो अच्छी तरह से हाथ में घूमता है। थोड़ा और हिलाता हूँ, ये घूम रहा है, आप देख सकते हैं। ऐसे फ्रीली घूमना चाहिए आपका बेयरिंग। तो दोनों बेयरिंग का काम, हम लोग का काम ख़त्म हो चुका है। तो अभी हम लोग बेयरिंग को फ्री कर दिए हैं। अभी हम लोग वापस इसको लगा देंगे। तो रेड वायर को रेड वायर की जगह में, और सभी वायरिंग को उसी जगह में उसी हाल में आपको लगाना है।
मैं आपको वायरिंग कनेक्शन कैसे करते हैं वो दिखा देता हूँ। वापस उसी जगह में उसी टाइप को आपको लगाना है। तो ये देख सकते हैं हम लगा दिए हैं कैपेसिटर का, येलो में एक और ब्लू में एक। तो रेड वाले में रेड आएगा मेन लाइन का, और ये बीच वाले में आएगा आपका, और ये नीचे वाले में लॉक लगेगा। तो ये हम लोगों ने पूरा फिट कर दिया है, आप देख सकते हैं। ये रेड, ये कैपेसिटर ब्लू वाला, और ये नीचे वाला। तो आपको क्लोजअप करके दिखा दिया मैंने। तो अभी ये वाला जो वायर है जो लगता है इसमें, ये रेड वाला रेड वाले में जाएगा, और ब्लैक वाला ये येलो वाला और कैपेसिटर वाले में वायर में जाके कनेक्ट होगा। तो इसको जब हम लोग लगाएंगे तो ये जो रॉड देख रहे हैं इसके अंदर से ले जाना होता है। तो इधर में एक होल रहेगा, तो होल के थ्रू से आपको ये वायर को निकालना होता है। तो ऐसे फिटिंग करते हैं हम लोग पंखे का। तो ये होल से जब निकल जाता है तो इधर का जो होल होता है उधर में आप लोग ये स्क्रू ड्राइवर की मदद से उसका जो वायर है वायर का मुंह को धकेल दीजिएगा, तो ये होल के इधर से निकल के आ जाएगा। ये देखिए मैंने निकाल लिया दोनों। इसको जस्ट आपको क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर की मदद से दूसरे होल से ऐसे धकेल के उस साइड से निकाल देना है, तो आपको निकल के आ जाएगा। ज़्यादा टेंशन मत लेना। तो अभी हम लोग इसको फिटिंग कर लेंगे। तो ये फिट ऐसा होता है और ऐसा वायर निकलता है, ठीक है। तो अभी मेन काम है कि ये हो गया आपका रेड रेड में जाएगा, और ब्लैक कैपेसिटर और येलो वाले में जाएगा। तो ये कनेक्शन हो गया। ऐसे आपको वायर निकालना है और ऐसे कनेक्ट करना है। तो उससे पहले ये वाला मैं आपको क्लियरली दिखाने के लिए मैंने पहले लगाया। तो ये जो आप कवर देख रहे हैं डस्ट कवर, इसको पहले लगाया जाता है, उसके बाद में आपका वायर निकाला जाता है। उसके बाद में उसी प्रोसेस से आपको वायर लगा के इसको फिटिंग करना होता है। उसके बाद में जो प्रोसेस मैंने दिखाया था उसी को फॉलो करना। ये मैंने फॉलो अभी नहीं की क्योंकि मैं आपको ठीक से दिखा नहीं पाता वायर का। तो सेलो टेप यूज़ करूँगा मैं इसको लगाने के लिए। तो इसको सेलो टेप से बांधूंगा क्योंकि मेरा ये जो नीचे का लॉक है वो गायब हो गया है। तो सेलो टेप से इसको लगा के मैं अंदर की तरफ धकेल के रख दूंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने सेलो टेप से लगा के अंदर की तरफ धकेल दिया। इधर में कोई स्क्रू नहीं था, तो ऐसा भी चलता है, कोई आपका मसला नहीं है, तो आप चला सकते हैं। तो हम लोग का वायरिंग कनेक्शन हो गया, सब कुछ हम लोग का हो गया है। अभी हम लोग कनेक्ट करेंगे। तो हम लोगों का कनेक्शन ऑलमोस्ट डन, ये वाला पार्ट। तो हम लोग अभी इसको धकेल के रख देते हैं डस्ट कवर को, और हम लोग इसको टाइट कर देंगे डस्ट कवर को। तो डस्ट कवर को आराम से आप लोग स्क्रू ड्राइवर की मदद से लगा सकते हैं। तो अभी अब हम लोग ऊपर का जो लॉक होता है उसको कनेक्ट करेंगे। तो ऊपर का लॉक में जो हम लोग कर रहे हैं, तो हमेशा याद रखना जब हम लोग ये लॉक लगाएंगे तो इसको थोड़ा हल्का ढीला रखना है, आपको कसना मत ज़्यादा। जब ऊपर लगा लेंगे उसके बाद में ये वाला पार्ट कसेंगे, नहीं तो प्रॉब्लम होता है आपको लगाने में। तो इसको ढीला रखना। तो हम लोग पंखा लगा देते हैं सारा। तो अभी एक एक करके हम लोग पंखा लगा देते हैं। हम लोग का पंखे का काम ख़त्म हो चुका है। तो हम लोग इसका स्क्रू लगा देते हैं। स्क्रू लगाने के बाद में हम लोग का काम ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है, और ये आसान है। आप देख सकते हैं ये रेडी है। अभी हम लोग इसको फिटिंग करेंगे। ये ब्लैक वाला रबर पहले आप लोग ऐसे करना, उसके बाद में पंखे को उठा के लगा देना है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने कनेक्ट कर दिया है। और इसके बाद में आपका ये नीचे वाला पार्ट को टाइट करना है। याद रखना नीचे वाला पार्ट जो नट बोल्ट है उसको ऊपर उठा के टाइट करना है। तो मैं ये पूरा कस देता हूँ, लाइन भी कस देता हूँ, उसके बाद में टेस्ट कर लेते हैं। देख सकते हैं आप, ये मेरा पहला है। पहले रेगुलेटर में घूमता नहीं था, अभी 4-5 में आराम से घूम रहा है। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अगली बार मिलते हैं। थैंक यू वेरी मच।